हेलो दोस्तों, मैं रामी मिश्रा और आप लोग देख रहे हैं RMGR लोग सब्सक्राइबर चैनल। दोस्तों आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने अभी हमारी वीडियो क्लिप में देखा कि दोस्तों हमारे में स्मार्टफोन में अभी एक कॉल आई जिसमें दोस्तों वीडियो रिंगटोन बज रही थी। दोस्तों आप लोगों ने देखा हमारे कॉल आने पर हमारे फ़ोन में वीडियो रिंगटोन बजती है। दोस्तों आप भी इसका यूज कर सकते हो अपने मोबाइल में और अपने दोस्तों या गर्लफ्रेंड को चौंका सकते हो। जो भी दोस्तों आप लोगों के ये वीडियो देखेगा वीडियो रिंगटोन दोस्तों यही कहेगा आपने भाई इसको कैसे एडिट किया, मुझे भी बताइए, मैं भी इसका यूज करूं। दोस्तों इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता। ये बहुत ही बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है जिससे आप अपने मोबाइल में इसको एडिट कर सकते हो, इसका एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि दोस्तों आप लोग चाहते हैं दोस्तों ये ट्रिक आपके मोबाइल में वर्क करे, दोस्तों आपको सिंपली हमारी वीडियो कर लेना लाइक और चैनल कर लेना सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को पक्का प्रेस कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको चले जाना सिंपली नीचे कमेंट सेक्शन में और दोस्तों आपको वहाँ पर एक कोई सा भी एक प्यारा सा कमेंट कर देना, जैसे कि नाइस वीडियो, ऑसम वीडियो। आपको दोस्तों जैसा भी वीडियो आपको लगे दोस्तों वैसा कमेंट कर देना है। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम लेते हैं हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, एक ऐप की हमें सिंपली ज़रूरत पड़ेगी, जिसको दोस्तों मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा कि आप उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हो, कैसे आप अपने मोबाइल में इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सिंपली उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सिंपली उस एप्लीकेशन को ओपन किया। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ लोडिंग या प्रोसेसिंग का टाइम लेगा और दोस्तों आपको यहाँ पर एड्स आते रहेंगे, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट एप्लीकेशन है तो इसमें ऐड तो आएंगे ही कुछ इनकम करने के लिए। इसके बाद दोस्तों आपके यहाँ पर नीचे वीडियो रिंगटोन का ऑप्शन आपको दिख ही रहा होगा। दोस्तों जब आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने न्यू पेज खुलकर आ जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पर सबरी दोस्तों आपको यहाँ पर सेट करना है दोस्तों, कॉलर ID, फ़ोन परमिशन, ड्रॉ वीडियो, जनरल परमिशन, दोस्तों आपको यहाँ पर सबको सेट करना है। तो मैं यहाँ पर कॉलर ID सिंपली क्लिक करता हूँ सेट पे। यहाँ पर दोस्तों आपको सेट ऐप पर सिंपली क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको फ़ोन परमिशन सिंपली क्लिक करना है और दोस्तों आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में चले जाओगे तो दोस्तों यहाँ पर इसको इनेबल कर देना है, यहाँ पर अलाउ कर देना दोस्तों। ऐसे ही इनको सबको आपको सेट कर देना। मैं यहाँ पर सिंपली सबको यहाँ पर सेट कर लेता हूँ और लास्ट वाले को यहाँ पर भी इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। अलाउ करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर नीचे कन्फर्म का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा दोस्तों। जब आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करोगे, क्लिक करने पर दोस्तों आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर जो दोस्तों आप लोग क्लिक करोगे तो दोस्तों आप लोग के सामने यहाँ पर नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों वीडियो रिंगटोन को दोस्तों आप यहाँ पर सिंपली इसको आप इसको वीडियो रिंगटोन का सिंपली यहाँ पर ऑप्शन को आप इनेबल कर दें। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पर ऑप्शन मिल जाएगा वीडियोज़ का। दोस्तों यहाँ पर जब आप वीडियोज़ पे सिंपली क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पर बहुत सारी वीडियो आप लोगों के सामने दिक्कत आ जाएंगी। तो मेरे यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम है तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो रिंगटोन नहीं आ रही है। तो अब देखो हमारे में वीडियो रिंगटोन आ चुकी हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपली कोई सा भी एक वीडियो रिंगटोन ले लेता हूँ, जैसे कि मैं दोस्तों यहाँ पर सिंपली क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अभी आप लोग देख सकते हैं कि हमारे में मैंने वॉल्यूम को यहाँ पर स्लो किया क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक ना आ जाए। तो दोस्तों ऐसे करके आप में कोई भी फ़ोन आएगा दोस्तों, ऐसे करके आप में ये यहाँ पर इफेक्ट दिखाई देंगे आपको यहाँ पर। और इसके बाद दोस्तों यदि आप इसको सेट करना है तो यहाँ पर सेट थीम पर क्लिक करके आप इसको सेट भी कर सकते हो। सेट थीम पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट भी आपको यहाँ पर चुनना है दोस्तों। मैं यहाँ पर ऑल कॉन्टैक्ट सिंपली क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर सिंपली एक ऐड आएगा तो यहाँ पर सिंपली आप कट कर देना है। कट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर वीडियो लग जाएगी। इसके बाद दोस्तों यदि आप बैकग्राउंड भी चेंज करना चाहते हैं यहाँ पर सिंपली थर्ड नंबर पे आपको बैकग्राउंड का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा दोस्तों। जब आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करोगे तो आप दोस्तों आपको यहाँ पर कोई सा भी आप बैकग्राउंड चाहते हैं दोस्तों आप यहाँ पर सिंपली इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपली इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऐड आएंगे, आपको ऐड कट करते रहना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको दोस्तों यहाँ पर फोर्थ नंबर पे एक बहुत बढ़िया आपको यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा कॉल बटन्स। जब यहाँ पर सिंपली आप क्लिक करोगे दोस्तों आपके फ़ोन में बहुत सारे कॉल बटन्स का ऑप्शन आपको दिखने को मिल जाएंगे दोस्तों। जैसा भी आप कॉल बटन्स को चाहें वैसा आप अपने मोबाइल में सेट कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो और एडिट कर सकते हो। तो इसके लिए मैं दोस्तों यहाँ पर सिंपली कोई सा भी एक प्यारा सा कॉल बटन को यहाँ पर सिंपली ले लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सिंपली इसको कॉल बटन को लिया और यहाँ पर ऐड आया, कट किया और ये हमारे में लग चुकी है। अब यहाँ पर 5 नंबर पर ऑप्शन आपको दिख रहा होगा प्रीव्यू।
जब दोस्तों आप यहाँ पर प्रीव्यू क्लिक करोगे दोस्तों आप सामने जो आपने थीम लगाई है वो आपको यहाँ पर दिखकर शो हो रही होगी। अब दोस्तों ऐसे करके आप कोई सी भी आप वीडियो रिंगटोन अपने मोबाइल में चला सकते हो और इसको एडिट कर सकते हो। और दोस्तों जो कोई भी देखेगा भाई यही कहेगा आपने भाई ये वीडियो रिंगटोन कैसी लगाई, मुझे भी बताइए। ये बहुत ही कमाल की ट्रिक है। और दोस्तों आपको यहाँ पर बटन भी चेंज होकर आपको दिख रही होंगी और दोस्तों आप यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स भी एडिट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर सिंपली कट किया, कट कर आप दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे यहाँ पर आप एडिट भी कर सकते हो यहाँ से। और दोस्तों आप यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। और दोस्तों आप यहाँ पर वॉल्यूम और फ्रेश दोस्तों आप यहाँ पर घटा बढ़ा सकते हो। दोस्तों यह बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है और इसकी दोस्तों बहुत सारे लोगों ने इसका यूज़ भी किया है। दोस्तों ये 5 मिलियन डाउनलोड्स भी हैं इसके। और दोस्तों अब हम आपको बताते हैं आपको इसको कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं यहाँ पर सिंपली इसको कट किया, कट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर सिंपली प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली यहाँ पर सर्च बॉक्स में सर्च करना है। आप यहाँ पर सर्च करना वीडियो रिंगटोन। जब दोस्तों यहाँ पर वीडियो रिंगटोन आप सिंपली सर्च करोगे, सर्च करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे 3rd नंबर पे आपको दिख जाएगी। दोस्तों जब आप 3rd नंबर पे सिंपली क्लिक करोगे और आप इसको यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो और अपने मोबाइल में इसको सेट करके इसका मज़ा उठा सकते हो। तो दोस्तों है ना कमाल ट्रिक। दोस्तों आप ये फ्री कोर्स है दोस्तों, आप इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता और ये फ्री में आपके मोबाइल में यूज कर सकते हो, उसको आप फ़ायदे उठा सकते हो। तो दोस्तों है ना कमाल ट्रिक। तो इसके लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और दोस्तों यदि आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि हम ऐसे टेक्निकल रिलेटेड वीडियो आप लोगों के सामने लेकर आते रहते हैं। तो चलिए हम अपनी वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।